हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। एक बार फिर से हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही शानदार क्वालिटी में रोटवीलर की पपीज़। तो इसमें हमारे पास मेल पपी अवेलेबल रहेंगे। वीडियो में आप क्वालिटी देख सकते हैं, काफ़ी शानदार क्वालिटी है, काफ़ी हेल्दी पपीज़ हैं। तो रोटवीलर जो रहता है वो बहुत ही पावरफुल डॉग ब्रीड रहती है, काफ़ी प्रोटेक्टिव डॉग ब्रीड रहती है अपनी आपकी फैमिली के लिए, राइट। तो अगर किसी को भी ये डॉग ब्रीड चाहिए तो प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। इसकी जो एज रहेगी वो है आपकी 45 डेज़ प्लस, और ओनर ने जो इसका प्राइस रखा है वो है आपका 25 के 25,000 में आपको मिलेंगे। अगर आप अपनी फैमिली के लिए एक अच्छा डॉग ब्रीड लेना चाहते हैं तो रोटवीलर आपके लिए बहुत अच्छा चॉइस रहेगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच।